पॉपुलेशन है उन्होंने पार्टिसिपेट किया। डेन बोट रेस और शिकारा रेस में जो पार्टिसिपेंट्स थे इस वक्त हमारे साथ उस रेस के विनर्स मौजूद हैं। इन विनर्स को कैश प्राइज और फेलिसिटेशन से नवाजने के लिए मैं गुजारिश करूंगा हमारे आज के चीफ गेस्ट मिस्टर विनीत गुप्ता जी से। और जो इंडियन आर्मी ने जो प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया इसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं बोट रेस से? जी हम शुक्रगुजार हैं। इससे पता चलेगा कि हमारी स्किल के बारे में ये कौन जानता है कि हम इस डल के बारे में क्या जानते हैं, लेकिन इससे थोड़ा सा लोगों को पता चलेगा कि हमारे पास क्या स्किल है डल की सफाई के बारे में।